अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ चिकन मंचूरियन की, जो कि बहुत ही टेस्टी है। तो आइए अब इस रेसिपी की तरफ चलते हैं। तो इसके लिए मैंने सबसे पहले तो 3 टीस्पून चिली सॉस लिया है, ये ऑप्शनल है। 2 टीस्पून सोया सॉस। कॉर्नफ्लोर मैंने हाफ कप लिया है, आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ले सकते हैं। आधा हम चिकन में डालेंगे और आधा हम चिकन मंचूरियन बनाते वक्त। और यहाँ मैंने कैबेज ले लिए, जिसे बारीक बारीक करके काट लिए हैं। कैप्सिकम, शिमला मिर्च और प्याज मैंने लिए हैं और इस तरह से मैंने इन्हें काट लिया है। और यहाँ मैंने टमाटो पेस्ट लिया है 1 कप, मैंने घर पे ख़ुद तैयार किया है। आप चाहें तो केचप भी ले सकते हैं। और रेड चिली पाउडर हाफ़ टी स्पून, ब्लैक पेपर हाफ़ टी स्पून। और यहाँ मैंने चिकन लिया है थोड़ा सा, और नमक हम हस्बे जायका लेंगे। गार्लिक पाउडर 1/4 चाय का चमचा। तो सबसे पहले तो मैं चिकन में नमक ऐड कर रही हूँ हस्बे ज़रूरत। इसके बाद हम कॉर्नफ्लोर, मैंने कहा था आधा हम चिकन में ऐड करेंगे, तो वो मैं ऐड कर दिया है मैंने। अब इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। तो ये अच्छी तरह मिक्स हो गया है, तो अब हम इसे करते हैं फ्राई। तो ये देखें, मैंने एक पैन में ऑयल ले लिया और अब मैं इसमें एक एक करके चिकन के पीसेस रख रही हूँ। और जिस तरह हम ब्रोस्ट तेल में हम तलते हैं, इसी तरह हम इसे भी फ्राई करेंगे हल्का सा। तो अब ये फ्राई हो चुका है और अब मैं इसे अच्छी तरह छान कर तेल से अलग करके निकाल रही हूँ। और दूसरी तरफ मैंने पैन में 3 टीस्पून ऑयल ले लिया और उसमें मैंने गार्लिक पाउडर ऐड कर दिया है। इसके बाद ऑनियन और शिमला मिर्च मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। और आप देख सकते हैं मैंने ऑनियन और शिमला मिर्च को किस तरह कट करा है, तो इसी तरह हम काटेंगे। तो अब मैं इसे अच्छी तरह मिक्स कर रही हूँ और इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ बंद गोभी। बंद गोभी ऐड करने के बाद मैं इसमें चिली सॉस ऐड कर रही हूँ। अगर आपको पसंद है तो आप भी ऐड कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है, मैं पहले भी कह चुकी हूँ। तो अब हम इसमें सोया सॉस, रेड चिली पाउडर और काली मिर्च वगैरह ऐड कर देंगे। मसाले ऐड करने के बाद इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। और अब मैं इसमें नमक हस्बे जायका ऐड कर रही हूँ। और नमक ऐड करने के बाद मैं इसमें टमाटो पेस्ट ऐड कर रही हूँ, ये देखें। और अभी हम इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे और मीडियम फ्लेम पर मैं इसे पका रही हूँ। टमाटो पेस्ट ऐड करने के बाद थोड़ा सा हम पकाएंगे इसे 2 से 3 मिनट तक। और फिर उसके बाद इसमें चिकन ऐड कर देंगे जो हमने फ्राई की थी। चिकन ऐड कर दिया है और अब इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद मैं इसमें शहद, हनी 1 टीस्पून ऐड कर रही हूँ। इससे अच्छा टेस्ट आता है, तो इस वजह से मैंने इसमें 1 टीस्पून हनी ऐड कर दिया है। और अब मैं इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड कर रही हूँ 1 टेबल स्पून, जो मैंने बचा लिया था, क्योंकि मैंने बताया था कि हम इसे चिकन मंचूरियन में ऐड करेंगे। उसे मैंने थोड़े से पानी में हल करके इसमें ऐड कर दिया है। और कॉर्नफ्लोर डालने के बाद हम इसे 1 से 2 मिनट तक पकाएंगे। तो अब ये तैयार हो चुका है, तो मैंने फ्लेम ऑफ कर दिया है और अब मैं डिश आउट करके दिखाती हूँ।
तो ये देखिए माशाल्लाह से हमारा जो चिकन मंचूरियन है वो बिल्कुल तैयार है और मैं इसके ऊपर से तिल जो होते हैं गार्निश कर रही हूँ, ये देखें। और साथ ही मैंने मटर पुलाव बनाए थे। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। इंशाल्लाह आप ज़रूर ट्राई करिएगा।